भगवान श्री कृष्ण की एक ऐसी मूर्ति जो भूख से पतली हो जाती है। केरल के तिरुवनंतपुरम में भगवान श्री कृष्ण का एक ऐसा मंदिर है जिसमें स्थापित भगवान श्री कृष्ण की मूर्ति भूख से पतली हो जाती है अगर उन्हें सही समय पर खाना ना दिया जाए। इतना ही नहीं, जब मूर्ति भूख से पतली हो जाती है तो उनकी कमर में बंधी हुई पट्टी अपने आप सरक कर नीचे आ जाती है। इसी वजह से यहाँ पर भगवान को दिन में 10 बार भोग लगाया जाता है। और सबसे हैरान करने वाली बात यह है कि यहाँ पर लगाया गया भोग अपने आप ही कुछ देर बाद गायब हो जाता है। ऐसा माना जाता है कि यहाँ पर भगवान श्री कृष्ण को इतनी भूख लगती है कि ग्रहण के समय भी इस मंदिर को बंद नहीं किया जाता है। इस मंदिर को दिन में सिर्फ 2 मिनट के लिए बंद किया जाता है तथा मंदिर के पुजारी को मंदिर में लगे ताले की चाबी के साथ साथ एक कुल्हाड़ी भी दी जाती है ताकि अगर कभी ताला खोलने में परेशानी हो तो पुजारी जल्द से जल्द ताला तोड़कर भगवान श्री कृष्ण को भोग लगा पाए। दोस्तों, कमेंट में जय श्री कृष्ण अवश्य लिखें।